जैसा कि आप सब जानते हैं कि वेदर चेंज हो रहा है और छोटे बेबीज़ में कोल्ड और कफ बहुत जल्दी हो जाता है। तो मैं आज बनाने जा रही हूँ एक ट्रेडिशनल मसाज ऑयल जो बेबी को ठंड से भी बचाएगा और कंफर्ट भी देगा। इसके लिए 4-5 गार्लिक क्लोव्स को पील करके ऐसे क्रश कर लेंगे। उसके बाद एक कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल लेंगे, उसमें अजवाइन, गार्लिक क्लोव्स और लौंग को डाल के इसको लो फ्लेम पर पकने देंगे। इसमें सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं जो बेबी को वार्मथ और रिलीफ दोनों देंगे। उसके बाद जब ये अच्छे से पक जाएगा तो इस ऑयल से मसाज करेंगे बेबी को। इससे बेबी के हाथ पैर भी वार्म रहेंगे और कोल्ड में भी काफ़ी रिलीफ मिलता है। कभी भी अपने बेबी पे ट्राई करने से पहले पैच टेस्ट ज़रूर करें और अगर आपके बेबी की सेंसिटिव स्किन है तो पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट ज़रूर करें। फॉलो फॉर मोर सच